नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme GT 8 Pro फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हो, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, इसको ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसा और इम्पोर्टेंट सेटिंग है, टिप्स एंड ट्रिक बताऊँगा। तो चल मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप अपने Realme GT 8 Pro फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में। अब आपको साउंड एंड वाइब्रेशन में आना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है, इससे भी साउंड इंक्रीज हो जाता है। तो इस सेटिंग को करने के बाद आपको बैक आना है। यहाँ पर ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको मोनो ऑडियो लिख के आपको ओके कर देना है। अब आपको मोनो ऑडियो सेटिंग पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आने के बाद मोनो ऑडियो सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है। तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका साउंड कंबाइन हो जाता है, इससे आपका आवाज़ बहुत ही क्लियर आता है। तो यह दो इंपॉर्टेंट सेटिंग कर देंगे तो आपका Realme GT 8 Pro फ़ोन का आवाज़ काफ़ी तेज आएगा। तो ये आपको दो इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।